ये कुत्ती का बच्चा है, इस टाइम बरामद हो गया। सरपंच साहब एक मिनट सरपंच साहब, ये तेरा बच्चा है? ये मेरा बच्चा है। अच्छा, ये कुत्ती का बच्चा बरामद हो गया इनके कोल? हाँ, ये इनके कोल था। अच्छा, इनको नाम पूछो, रेशमा ना इसका खामंद को क्या नाम है? कारा नूर आलम ना है। है। इसको मुंडो ले गए हुए। इसको मुंडो ले गया है। रेशमा ना पूछ। रेशमा क्या लगा यो तेरा आज किसी ने ये बच्चा आने है? लड़ो भाई, सरपंच की चोरी के नाल आने के चोरी के नाल आने? हां, तो ये हम 4 आदमी हैं। जान, ये तेरा देवर ने आने, उसने के पाई सक्को पाई है? ठीक, उसने आने। मुश्ताक नू के उसने चल जी, चलो ठीक है। कर बांधो।